बहुत जबरदस्त पे लगा है मच्छी आज फिर से लाम डोर खेल रहे थे दोस्तों। बड़ा ही क्या? अबे यार, अरे तुमको छोड़ो ना यार। मजे लेते ना थे। अरे नहीं नहीं, अरे 3 बार छोड़ दे। अच्छा होगा मेरा टाइम आ रहा नहीं, पानी ये छड़ी उठा रहा था ना करके। अच्छा हो गया मैं बैठा था। हाँ, एक मिनट चलने दो आराम से ताकि ये चट्टाने सामने। हाँ, बढ़िया, बहुत जबरदस्त। आन दो, इधर ही लाना है। चलने दो। अरे रुको तो यार, ये सब साइड में करो। हाँ, कितना किलो का है? ये 1.5-2-3 किलो का तो है। चट्टाने उधर नहीं जाने दो। अच्छा, आन दो। हाँ, जान दो, खिलाओ उसको। मिर्गले हो। हाँ हाँ, हाँ, आन दो। हाँ हाँ, थकेगा। ऐसा। एक मिनट। एक मिनट का है? हाँ, बहुत जबरदस्त। आई लाइक इट। रहू है वो। हाँ, ऊपर चलने दो ना। हाँ, बस। मच्छी को खींचना नहीं, हाथ से उठाना। गलफड़े में एक साइड हाथ डालो। हाँ, ठीक है। गल से निकला क्या? पकड़ लो, दोनों हाथ से पकड़ लो। ऐसा, बहुत जबरदस्त। हमारे बंटी भाई ने शिकार। देखो दोस्त, बहुत जबरदस्त, बढ़िया मच्छी लगा है। करीब 1.5-2 किलो का है दोस्तों। 2 के 2 के जी 2-2.5 किलो का है दोस्तों। बहुत बढ़िया। हुक से निकल गया था दोस्तों, मगर गलबड़े में हाथ डाल के निकाला इसको। बहुत बढ़िया।